चलो बेटा बॉलिंग और बॉलिंग। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। अबे यहाँ कहाँ पहुँच गए बे, बॉलिंग कराओ। बड़े खतरनाक लोग हैं। कौन है? साला तुम तो मरे जा रहे हो खांसते खांसते, घर से दवाई खा के आना चाहिए था तुमको। क्या उधर जाके बॉलिंग कराओ। ये कैसे हो गया? ये आउट है। हाँ साला हम नहीं खेलेंगे, खांसी के दम पे चीटिंग कर रहा है। बेटा खेलना तो पड़ेगा, तुम बल्लेबाजी किए हो तो वो भी करेगा। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। रहा नहीं जाता।